मजा ले रही। भैंसे गाय भैंसे चरा रहा हूँ, दिल लगा रहता है। अच्छा खेत है। अच्छा लगा आपको? कैसी गुजरी दिवाली आपकी? गुड, ओके। ये रेंज बहुत सेफ है, यहाँ मैं प्रैक्टिस करता हूँ कभी कभी, ताकि मेरा निशाना ठीक बना। I hate hunting, but निशाने पे निशाना मार लेता हूँ। अच्छी रेंज है मेरे पास, मैं कभी कभी प्रैक्टिस करता रहता हूँ। अच्छी बात है ना? आप सोच रहे हो इस उम्र में भी प्रैक्टिस करता है यार। जिंदगी यही है, मर्दों की तरह जियो। ओके, लव यू। हट्स की हालत क्या हो गई होगी। ये ऊपर लंबे झाड़ दिखा दे रहा, ऊपर ऊपर कैसे इतने बड़े बड़े गिर गए इसके ऊपर। अब सामने वाली कॉटेज भी दिखा जा रहा, और ये दिखा। इस तूफान ने इम्तिहान लेता है हमारे, क्या मजबूत कर रहा है मुझे। हेलो डियर, आए हूँ, जरा निकला हूँ पहाड़ पे देखने के लिए क्या कुछ, कितने दरख्त गिरे हैं। लुक आफ्टर योरसेल्फ, कोरोना से बचिए। ओके, बाय।